Today, in this video, we will discuss about class 11th chapter, Nature and Purpose of Business. Bachon. So, let us see this. Chapter 1 is the fundamentals of business. These are the course content, bachon, jo in chapter mein padhenge. That is meaning and character sketch of business. Business profession and employment. Ye do aaj ke topic hain bachcho jo hum karenge. And the remaining topic we will discuss in the next videos. So let's start the topic today. The very first topic is economic and non-economic activities bachcho. What is economic activities? First of all, what are human activities? Let us discuss. So we know about certain vocabulary words like business, profession, employment, ye sab kya hain. To aaj hum isi ke bare mein discuss karenge. To topic hai human activities. So generally human activities are those which are performed by the humans and that may require money and that may not require money. Wo paiso se bhi ho sakti hain, wo bina paiso se bhi ho sakti hain bachcho. So there are two types we can see in this slide, that economic activities and non-economic activities. Now what are economic activities, bachcho? Sir, economic activities are those activities which give income in return, and whereas non-economic activities are those activities which does not give income in return. Let's see economic activities. There are three types of economic activities, bachcho: business, profession and employment. तीन तरह की इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ होती हैं, वो एक्टिविटीज़ जो हमें इनकम इन रिटर्न देती हैं. बिजनेस, बिजीनेस, व्हेन एन इंडिविजुअल इज़ बीइंग बिजी इन परफॉर्मिंग द इकोनॉमिक एक्टिविटी, बाइंग एंड सेलिंग ऑफ गुड्स एंड सर्विस. देन इज़ प्रोफेशन. क्या होता है जी बच्चों प्रोफेशन? विद अ स्किलफुल नॉलेज रिक्वायर्ड विद अ प्रॉपर डिग्री. एम्प्लॉयमेंट मीन्स व्हेन देयर इज़ अ एम्प्लॉयर एम्प्लॉय रिलेशनशिप, व्हेन एन एम्प्लॉय वर्किंग अंडर द एम्प्लॉयर and do or perform the activities which are instructed by the employer. And there are other activities known as non-economic activities. So what are these non-economic activities, bachcho? So those activities which doesn't give income in return, as in like religious, going to a temple, attending the math satsang is a religious activity. Then is social activities, bachcho. What are social activities? So social activities are those like going to a birthday party, attending a marriage function is a non-economic activity. Then is a parental activity, bachcho. What are parental activity? Sir, parental activities are those like which are in which we are helping our parents. In this situation of COVID-19, you are helping your parents, and obviously you are not charging money from your parents. If you are helping your mother at home in dusting, like if you are helping your father in some technological work or assisting him in his business, is a parental activity and you are not charging for it. And so there are n number of activities, say not patriotic activities, as in like towards the nation, or that's a patriotism we are depicting nowadays, ki to save a nation we are there at our home. This is a non-economic activity. Some there are certain NGOs which are working for the non, like for the welfare of the society. So here we can discuss what are the difference between economic activities and non-economic activities. Activities which give income in return are economic. Activities which doesn't give income in return, non-economic. So means there is no love and affection in economic. So, but non-economic is out of certain love and affection, as in sympathy, love, sentiments. And example discuss kare. So a worker in a factory, a doctor operating in his clinic, a teacher teaching his own child. And on the other side, non-economic activities, sir, a housewife cooking food for a family, that same doctor now treating his or her own child is a non-economic activity, which is out of love, which is out of sympathy. Suppose if a doctor is helping in this COVID-19 free of cost, then it's also a non-economic activity, bacho. But is the difference, sir? Difference, aur ek aur difference dekh lete hain, economic activities ke type. टाइप्स एक बेसिस बनता है. से विदाउट बेसिस यू आर नॉट गोइंग टू राइट अ डिफरेंस. डिफरेंस मस्ट बी इन अ टेबुलर फॉर्म एंड विद प्रॉपर बेसिस, अदरवाइज देयर इज अ नेगेटिव मार्किंग फॉर दैट.
profession, employment and business are certain types of economic activity, whereas religious, parental, patriotic activities, they are non-economic activities. Bachcho, let's see, like this boy is helping a woman in crossing the road, it is an non-economic activity. So the same activity can be economic for one and can be non-economic for other. लेट्स टेक एन एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करते हैं. यू मस्ट हैव नोन अबाउट दैट रीनोन शेफ संजीव कपूर. दैट रीनोन शेफ संजीव कपूर की बात करें, इफ़ ही कुक्स एट होम फॉर हिज ओन डॉटर एज अ नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी, बट इफ ही सेल्स इन अ रेस्टोरेंट नेम्ड एज सुरावी, देन इट इज टर्म्ड एज अ इकोनॉमिक एक्टिविटी. So same activity can be economic for one and can be non-economic for other. तो एक activity economic एक इंसान के लिए हो सकती है और दूसरे जन के लिए वो non-economic activity हो सकती है. देखते हैं जी next topic. अब types of economic activities पे आते हैं. Business, what is business? Sir, business, busyness. When an individual is being busy in performing the economic activity or involved in selling of goods and service is known as a business. There are certain character sketch of a business. Kuch character sketch hote hain bachcho business ke. First character sketch hota kya hai? Reflections, what it depicts. Basically features bhi bolte hain aur nature bhi kehte hain ise. Basically they are character sketch. Pehla feature. बिजनेस इज एन इकोनॉमिक एक्टिविटी. बच्चों जो बिजनेस है वो एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है. सो इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या हुआ? इकोनॉमिक एक्टिविटीज आर दोज एक्टिविटीज विच गिव इनकम इन रिटर्न. यस, बिजनेस इज कंसिडर्ड टू बी एन इकोनॉमिक एक्टिविटी. रीजन बींग बिकॉज इट इज बिकॉज देर इज नो स्कोप फॉर लव अफेक्शन सिंपैथी एनी नथिंग इज देयर. इट जस्ट परफॉर्मिंग द एक्टिविटी for earning in return is an economic activity. Second point suggest it is production or procurement of goods and service. बच्चों means इसका मतलब क्या है, इसका मकसद क्या है? आपको production करना, not only producing what you need to do but also procuring the goods. सिर्फ produce नहीं करना, procure भी करना है बच्चों, इकट्ठा करना. So goods may consist of consumption of daily use, sugar, ghee, pen, notebook, n number, that these are goods. Similarly, there are certain services that they may include facilities offered of consumer like business. So aapko karna kya hai ji isme goods or service ki sirf production nahi hai, procurement, usko ikattha karna, assimilate karna. You need to keep them in one place. So production and procurement of goods and services. Then we see the third feature bachcho, that is sale or exchange. Jo business ka feature hai, it involves with certain sale or exchange, that is something in return. Ek word hota hai bachcho, consideration, kisi cheez ke badle mein. If you are buying something from market, you are paying for it. When you are paying for it, it means it involves sale or exchange of goods and services. So sale or exchange of goods and services is mandate in this. जी तो गुड्स को खरीदना बेचना, और इट सेज की ऑफ गुड्स एंड सर्विस, देयर आर टू वर्ड्स, गुड्स एंड सर्विस. तो क्या होते हैं गुड्स बच्चों? सर गुड्स आर टैंजिबल, सर्विसेज आर इनटैंजिबल. वी कैन स्टोर द गुड्स बट वी कांट स्टोर द सर्विसेज. गुड्स आर होमोजीनियस, सर्विसेज आर हेट्रोजीनियस, नॉट सेम. द वे आई एम टीचिंग टुडे मे नॉट मैच विद द वे आई विल बी टीचिंग टुमारो. इट्स मींस देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन अ गुड एंड द सर्विस. तो हम गुड्स को देख सकते हैं, सर्विस को नहीं देख सकते, उसको फील कर सकते हैं. तीन फीचर पढ़ लिए थे अभी तक हमने बच्चों. फोर्थ फीचर पे आते हैं. कहते हैं वन टाइम सेल इज नॉट नोन एज. जी एक बार की सेल को हम बिजनेस नहीं कहते. जी बच्चों एक बार अगर मैंने बेचा उसको बिजनेस नहीं कहते. वन टाइम सेल इज नॉट नोन एज अ बिजनेस. तो डीलिंग मस्ट बी ऑन अ रेगुलर बेसिस. जो डीलिंग है वो क्या होनी चाहिए? रेगुलर बेसिस पे बच्चों. रेगुलर बेसिस का मतलब क्या होता है? बार बार. अगर सपोज करो हमने न्यूज़पेपर लिया, उसको पढ़ा, अगले दिन बेच दिया, या एक महीने बाद बेच दिया, हर महीने बेचते रहे, तो क्या ये बिजनेस है? नो सर, बिकॉज इट इज़ नॉट इन्वॉल्व विद द फीचर ऑफ प्रॉफिट. रेगुलरिटी देखो,
रेगुलरिटी के साथ साथ प्रॉफिट मोटिव भी होना चाहिए। मम्मी ने पुराना न्यूज़पेपर बेच दिया तो मम्मी बिजनेस नहीं कर रही न्यूज़पेपर बेचने का, और ये इसमें प्रॉफिट तो बिल्कुल इन्वॉल्व नहीं है। सपोज़ करो आपने एक वॉच खरीदी ऑनलाइन और आपने अपने फ्रेंड को वो महंगे में बेच दी, देन इट इज़ नॉट टर्म्ड एज अ बिजनेस। तो सर इसमें तो प्रॉफिट पे बेच दी, फिर तो बिजनेस होना चाहिए। तो भैया ये रेगुलर बेसिस पे नहीं है। तो दोनों चीज़ें होनी चाहिए, रेगुलर बेसिस पे भी हो और प्रॉफिट भी हो, देन इट इज़ टर्म्ड एज अ बिजनेस। तो हमारा फिफ्थ फीचर इज़ प्रॉफिट अर्निंग। बच्चों कहते हैं ना, प्रॉफिट इज़ द मेन मोटिव बट नॉट द ओनली मोटिव। प्रॉफिट मेन मोटिव तो हो सकता है लेकिन ओनली मोटिव नहीं हो सकता। नेक्स्ट हम फीचर देखते हैं बच्चों, दैट इज़ अनसर्टेनिटी ऑफ रिटर्न। जो फ्यूचर है वो अनसर्टेन है। हम फ्यूचर को कहते हैं ना, वी कैन प्रिडिक्ट बट वी कॉन्ट प्रिवेंट। तो फ्यूचर इज़ अनसर्टेन। सो बिजनेस का फीचर है ये कि जो बिजनेस में फ्यूचर है वो अनसर्टेन है। यू नेवर नो प्रॉफिट होगा कि नहीं होगा। अब ये कोविड 19 में क्या पता था लोगों ने, तो अभी कितना इलेक्ट्रॉनिक्स वालों ने कितना स्टॉक इकट्ठा किया होगा एसी का, तो अभी उनका तो सीज़न था, अब सीज़न रह गया। देर इज़ अ अनसर्टेनिटी, अभी भी कुछ नहीं पता क्या होगा। एंड इवन देर इज़ एन एलिमेंट ऑफ रिस्क। बच्चों इसमें क्या इन्वॉल्व होता है, एलिमेंट ऑफ रिस्क। क्या होता है एलिमेंट ऑफ रिस्क? एलिमेंट ऑफ रिस्क का मतलब होता है सर, हायर द रिस्क हायर द प्रॉफिट। कहते हैं लोअर द रिस्क लोअर विल बी द प्रॉफिट। तो इट डिपेंड्स आप कितना रिस्क कंसिडर कर सकते हैं। जी आई थिंक देर आर 7 फीचर्स जो हम पढ़ चुके हैं। अब हम नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं, दैट इज द डिफरेंस बिटवीन डिफरेंट टाइप्स ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटीज। सो देर आर 3 टाइप्स ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटीज, बिजनेस प्रोफेशन एम्प्लॉयमेंट। बिजनेस बिजीनेस, व्हेन एन इंडिविजुअल इज बीइंग बिजी इज अ बिजनेस। देन इज प्रोफेशन विच इन्वॉल्व सर्टेन स्किल्स डिग्री। एंड देन इज एन एम्प्लॉयमेंट मीन्स व्हेन वी आर वर्किंग विद अ रिलेशनशिप ऑफ एम्प्लॉयर एंड एम्प्लॉय वेयर सर्टेन टास्क आर टू बी डन प्रिस्क्राइब्ड बाय द एम्प्लॉयर। लेट्स सी अ टेबुलर प्रेजेंटेशन फॉर दिस। एक टेबुलर प्रेजेंटेशन से इसको समझने की कोशिश करते हैं बच्चों। जी सबसे पहला बेसिस देखो, बिना बेसिस के हम कोई भी डिफरेंस नहीं इस्टेब्लिश करेंगे। तो डिफरेंस इज मस्ट। सबसे पहले देखते हैं जी मोड ऑफ इस्टेब्लिशमेंट। बिजनेस में क्या होता है, एक मोड ऑफ इस्टेब्लिशमेंट ज़रूरी है बच्चों। ये क्या कहता है सर, बिजनेस में कोई भी बिजनेस करने के लिए क्या चाहिए सर, लीगल फॉर्मेलिटीज़ कर लो और जो नेसेसिटी स्टेप्स हैं वो ले लो, देन इट इज़ वी कैन एस्टैब्लिश अ बिजनेस। मीन्स प्रॉपर लाइसेंसिंग इज रिक्वायर्ड। प्रोफेशन की बात करें तो सर एक सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस या डिग्री। एंड एम्प्लॉयमेंट की बात करें तो सर एम्प्लॉयमेंट लेटर मिल जाए तो जॉब शुरू हो जाती है। नेचर ऑफ वर्क, सर बिजनेस के अंदर प्रोविजन्स ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज टू द पब्लिक, वो गुड्स और सर्विस जो हम बेचेंगे वो नेचर, मतलब क्या काम होता है इसमें। तो बिजनेस में बाइंग एंड सेलिंग ऑफ गुड्स एंड सर्विस। प्रोफेशन में हम अपनी प्रोफेशनलाइज्ड स्किलफुल नॉलेज शेयर करते हैं बच्चों, और एम्प्लॉयमेंट में वो काम परफॉर्म करते हैं जो हमें हमारा एम्प्लॉयर देता है। देन थर्ड पॉइंट इज बच्चों क्वालिफिकेशन। क्वालिफिकेशन बिजनेस को करने के लिए सर कोई क्वालिफिकेशन नहीं है। अरे यार ये धीरू भाई अंबानी देखें, इतना बड़ा एम्पायर सेट कर दिया, कौन सी डिग्री थी, कौन से MBA करके बैठे हैं। इवन टू देन अजीम प्रेम जी ओनर ऑफ विप्रो, इन्होंने आई थिंक 50 या 51 की एज में अपनी डिग्री पूरी करी स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी से। जो इनकी MBA की डिग्री है वो स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी से है एंड इन्होंने 50-51 की एज में पूरी करी है। तो इससे पहले जो डिग्री नहीं थी, इतना अच्छा सेटअप कर दिया। विप्रो इज़ अ सच लार्ज ग्रुप, तो दैट्स मीन्स देर इज़ नो क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड इन द बिजनेस। प्रोफेशन में चाहिए। भैया कोई भी टीचर तुम्हें बिना डिग्री के पढ़ाएगा तो देन दैट मीन्स टीचर के पास ही नॉलेज नहीं है, पर्याप्त नॉलेज नहीं है। तो चार्टर्ड अकाउंटेंट बिना CA की डिग्री के अकाउंट्स पे स्टैम्प नहीं कर सकता। डॉक्टर साहब के पास गए लेकिन उनके पास डिग्री नहीं है, झोला छाप हैं, तो देन दिस ऑफ नो यूज़। बट इन एम्प्लॉयमेंट वट इज़ रिक्वायर्ड अ प्रॉपर क्वालिफिकेशन दैट इज़ अकॉर्डिंग टू द एम्प्लॉयमेंट, उस जॉब को जो सूट करती है सिर्फ वही। अब देखते हैं जी नेक्स्ट, रिवॉर्ड और रिटर्न। मतलब रिटर्न क्या आने वाला है सर, बिजनेस में तो प्रॉफिट आता है। तो प्रोफेशनल में सर प्रोफेशनल फीस बोलते हैं। कभी डॉक्टर ये नहीं कहता मुझे प्रॉफिट हुआ, कहता दैट्स माय प्रिस्क्राइब्ड फीस, सब्सक्रिप्शन फीस। एम्प्लॉयमेंट की बात करें तो सर वेजेस एंड सैलरीज आर द रिटर्न। वेजेस आर
sir, temporary, given to a temporary employee for a daily wage, and salaries are given to a permanent employees. Then is capital invested. Business ko shuru karne ke liye huge capital is required, bachcho, bahut capital lagta hai. लेकिन अगर हम बात करते हैं प्रोफेशन के अंदर तो अ लिमिटेड कैपिटल इज नीडेड. बड़ा नॉमिनल से कैपिटल से काम चल जाता है. एस्टैब्लिश तो करना है, एक ऑफिस ही तो एस्टैब्लिश करना है. एम्प्लॉयमेंट में तो कुछ भी कैपिटल नहीं रिक्वायर्ड. इंटरव्यू दो, एम्प्लॉयमेंट लेटर लो, शुरू करो, सैलरी इंजॉय करो. रिस्क की बात करें बच्चों तो बिजनेस के अंदर प्रॉफिट्स आर अनसर्टेन. वी नो जो प्रॉफिट्स हैं वो बिल्कुल अनसर्टेन होते हैं. एंड प्रोफेशन की बात करें तो फीस इज जनरली रेगुलर एंड सर्टेन. पता है जी बिजनेस के अंदर ह्यूज रिस्क है जी, बहुत बड़ा रिस्क है. कैसे रिस्क? तो प्रॉफिट भी हो सकता है, लॉस भी हो सकता है. प्रोफेशन में तो फीस आनी है तो बहुत मिनिमल रिस्क है. वी कैन से सम रिस्क. इफ पेशेंट्स टर्न आउट नहीं हुए तो प्रॉब्लम है, क्लाइंटेज नहीं है तो प्रॉब्लम है. बट एम्प्लॉयमेंट में तो भैया फिक्स सैलरी आनी है तो नो रिस्क. हाँ लिटल रिस्क है, सिचुएशनल है. जैसे अब पेंडेमिक में एम्प्लॉयर के पास ही पैसे नहीं होंगे तो एम्प्लॉय को कैसे देगा, तो लिटल रिस्क. जॉब जाने का डर. नेक्स्ट इज ट्रांसफर. क्या हम उसको बेच सकते हैं? जी बिजनेस को हम बेच सकते हैं. ट्रांसफर पॉसिबल है, थोड़ी सी फॉर्मेलिटी करेंगे तो ट्रांसफर पॉसिबल है. बेच सकते हैं बिजनेस को. भैया हायरार्की में भी तो आता है, जॉइंट हिंदू फैमिली में पढ़ेंगे. दादाजी का बिजनेस था, पापा ने किया, पापा का बिजनेस आप साथ में कर रहे हो, चाचा कर रहे हैं, तो ये क्या है? ऐसा ट्रांसफर ऑफ पॉसिबिलिटी है. बिजनेस ट्रांसफर भी हो सकता है, बिक भी सकता है. प्रोफेशन में देयर इज नो ट्रांसफरेबिलिटी. हम अपनी डिग्री को ट्रांसफर नहीं कर सकते. ये डिग्री मैंने पढ़ी किसी और के नाम पे दे दें, ये रणछोड़ दास वाली कहानियां नहीं होती हर जगह. जी एम्प्लॉयमेंट की बात करें तो नॉट एट ऑल पॉसिबल. हमारी जॉब है वो हम ही कर सकते हैं. वन फाइन डे आई से माय ब्रदर विल कम एंड टीच यू इंस्टेड ऑफ मी, ऑब्वियसली इज नॉट अलाउड. अदरवाइज तो प्रधानमंत्री आएंगे, मेरी जगह कोई और आ रहा है. तो जॉब जो वो भी जॉब ही कर रहे हैं. जी एट्थ पॉइंट, कोड ऑफ कंडक्ट बच्चों. सिद्धांत बिजनेस के अंदर देर इज नो कोड, देर इज नो प्रिस्क्राइब्ड कोड बेसिकली. अब सिद्धांत तो ह्यूमैनिटेरियन है ना. अगर आप बिजनेस सिर्फ प्रॉफिट के लिए कर रहे हो तो फिर तो कट थ्रॉट कॉम्पिटिशन में आप कुछ भी करोगे. कोई कोड नहीं है वैसे, प्रिस्क्राइब्ड रूल्स नहीं है. प्रोफेशन में येस देर आर सर्टेन रूल्स. डॉक्टर साहब मेरे पेट में दर्द हो रहा है, भाई तेरे को तो अल्सर है. सर मेरे सर दर्द हो रहा है, तेरे को तो ब्रेन ट्यूमर है. ऐसे कोई डॉक्टर नहीं कहता. Why? There are certain code, there are certain established code which need to be followed. So there are certain code of conduct, बच्चों. We can see in employment के अंदर सर norms जो employer ने दे दिए वो सारे norms को मानना. जी last example given है जी, last difference है as a basis called example. जी shop factory में, that is business के अंदर shop factory procurement production and number. बट हम एम्प्लॉयमेंट की बात करें तो बच्चों एम्प्लॉयमेंट में सर लाइक जॉब्स इन अ बैंक, इंश्योरेंस. और प्रोफेशन की बात करें, लीगल, मेडिकल, चार्टर्ड अकाउंटेंसी, टीचिंग, दे ऑल आर सर्टेन नोबल प्रोफेशन. तो आज हमने बच्चों दो टॉपिक रिवाइज किए. कौन कौन से रिवाइज किए जी? बेसिक फीचर्स ऑफ बिजनेस. और हमने साथ में क्या रिवाइज किया जी? हमने साथ में रिवाइज किया डिस्टिंग्विश बिटवीन वेरियस टाइप्स ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटीज, दैट इज बिजनेस.